नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का डीके हरियाणवी एंड स्टडी गुरु चैनल में। दोस्तों, यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे भारतीय रेल व्यवस्था। तो देखते हैं दोस्तों, भारतीय रेल व्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, विश्व में पहली रेल 1825 ईस्वी को ब्रिटेन में चली। और दोस्तों, यह रेल ब्रिटेन के लिवरपूल से मैनचेस्टर तक चली। देखिए दोस्तों, रेलवे का राष्ट्रीयकरण सन 1950 ईस्वी में हुआ। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। भारत में पहली रेल 16 अप्रैल 1853 ईस्वी में, और दोस्तों ये मुंबई से थाने के बीच चली। इसने पहली बार 34 किलोमीटर की दूरी तय की। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। रेल व्यवस्था में भारत का स्थान। देखिए दोस्तों, रेल व्यवस्था में भारत का विश्व में स्थान दूसरा है। रेल व्यवस्था में प्रथम स्थान यूएसए का है, संयुक्त राज्य अमेरिका। देखिए दोस्तों, भारतीय रेल में कुल कितने जोन हैं? भारतीय रेल में दोस्तों कुल 17 जोन हैं। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। भारतीय रेलवे का 17वां जोन कोलकाता मेट्रो रेल है। देखिए दोस्तों, भारतीय रेल का 17वां जोन कोलकाता मेट्रो रेलवे ये 2011 में बना। 2011 में बना। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। भारत का सबसे लंबा रेलवे जोन एनआर है, नॉर्थर्न रेलवे, जिसका मुख्यालय दिल्ली है। दोस्तों, इसकी कुल लंबाई 11,040 किलोमीटर है। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। भारत की सबसे तेज चलने वाली रेल गतिमान एक्सप्रेस है। गतिमान एक्सप्रेस है। भारत का सबसे लंबा रेल मार्ग दोस्तों ये है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी, जिसकी कुल लंबाई 4207 किलोमीटर है। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। बिजली से चलने वाली प्रथम रेल डेक्कन क्वीन है। डेक्कन क्वीन है, जो 1925 में चली और ये मुंबई से कुर्ला के बीच चली। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेल विवेक एक्सप्रेस है। विवेक एक्सप्रेस है। दिल्ली मेट्रो रेलवे की स्थापना 2002 में हुआ। चलिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। कोलकाता मेट्रो रेलवे की स्वीकृति सन 1996 में मिली। कोलकाता मेट्रो रेलवे को 1984 में चलाई गई।